أعوذ بعزة الله الملك الحق المبين من شر شر العالمين. الصلاة والسلام على صاحب الدعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمآثر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاذبية والحجج الوزبية والجود التقوية والنقاوة النقبية والهيبة الأسكرية والغيبة الإلهية القائم بالحق صلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أجمعين. اللهم صل على فاطمة وعليها وبعلها وبنيها وسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به الملك. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبحهم حسنة يقولون هذه من عند الله وإن تصبحهم سيئة يقولون هذه من عند سلبات. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم أجمعين. ها مؤمنات، ابھی جس آیت کی میں نے تلاوت کی وہ ہے سورہ نساء آیت نمبر 78. سورہ نساء آیت نمبر 78 کی بہت زیادہ تفسیر، ترجمہ بہت ہی جگہوں پر ہم نے کیا، ہم نے پڑھا، ہم نے سنا، لیکن یہ آیت جیسے میں اپنی پہلی مجلس میں بیان کر چکی تھی کہ میں انشاءاللہ اپنی مجلس میں کوشش کروں گی کہ ان آیتوں کی تلاوت کروں جس کو امام حسین علیہ السلام نے بیان فرمایا ہے. تو سورہ نساء کی جو آیت ہے، آیت نمبر 78، یہ وہ آیت ہے کہ جب امام حسین علیہ السلام مدینہ چھوڑ رہے تھے، تو جب حسین مدینہ چھوڑ رہے تھے تو نہ جانے کتنے جن امام حسین علیہ السلام کے پاس آتے ہیں. شیخ مفید اس چیز کو بیان کرتے ہیں کہ نہ جانے کتنے جن آتے ہیں، فرشتے آتے ہیں امام حسین کے پاس اور حسین کو کہتے ہیں مولا نہ جاؤ، مولا مدینے کو چھوڑ کر نہ جاؤ. اس وقت امام حسین علیہ السلام اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں اور نہ جانے کتنے جن اور فرشتے آتے ہیں امام حسین کی مدد کے لیے، فرماتے ہیں مولا حسین ہم حاضر ہیں آپ کی مدد کے لیے. تب امام حسین نے اس آیت کی تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ یوں ہے: اینما تکونو یدرککم الموت. امام فرماتے ہیں جنوں اور فرشتوں کے سامنے تم جہاں پر بھی ہو، موت تمہیں ہر جگہ پر پکڑ لے گی. ولو کنتم فی بروج مشید، بھائی تم مضبوط سے مضبوط ترین قلعوں میں چھپ جاؤ، بلڈنگ میں چلے جاؤ، لیکن موت کہیں پر بھی تمہیں نہیں چھوڑے گی. اور پھر آگے سے امام حسین نے اس قدر خوبصورت طریقے سے اس آیت کو بیان کیا. امام کہتے ہیں ان تصبہم، قرآن کی اس آیت کو، وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةً يَقُولُونَ هَٰذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ. جب ان لوگوں کے اوپر کوئی چیز آتی ہے نا، کوئی اچھائی آتی ہے، تو کہتے ہیں یہ ہماری طرف سے ہے. اور اگر ان کے اوپر کوئی بری چیز آتی ہے تو وہ کہتے ہیں تمہاری وجہ سے. اللہ کہتے ہیں یہ اللہ یہ سب برائی تمہاری وجہ سے ہے. پھر اس آیت کو آگے امام فرماتے ہیں جیسے خدا مند عالم نے اس قرآن کو بیان کیا ہے. خدا کہتے ہیں فما لہؤلاءکم لا یکادون یفقہون حدیثا. اس قوم کو کیا ہو گیا ہے کہ یہ قوم حدیث کو، بات کو سمجھ نہیں رہی ہے. تو ہاں مومنات، امام حسین یہاں یہ بتاتے ہیں، فرشتوں کو اور جنوں کو بتاتے ہیں کہ دیکھو مجھے تمہاری مدد کی ضرورت نہیں ہے حسین، یہ موت تو آنی ہے، کہ حسین جا رہا ہے ایسی قوم کی طرف جو حدیث کو نہیں سنتی، جو اللہ کو نہیں سنتی، جو رسول کو نہیں سنتی ہے. امام حسین نے سب کچھ چھوڑا اور کس لیے چھوڑا؟ میں پہلی مجلس میں بیان کر چکی تھی کہ یزید کی جنگ تھی وحی کے ساتھ، اور حسین یہاں خود بیان فرماتے ہیں، خود امام حسین محمد حنفیہ کو جو وصیت کرتے ہیں نا، اس وصیت میں لکھتے ہیں، کیا لکھتے ہیں کہ انما خرجت لطلب الاصلاح لامتی جدی اريد ان
अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर। इमाम हुसैन ने सलाम मोहम्मद हनफिया को जब वसीयत लिखते हैं ना यजीद को बेयत ना करने के बारे में, तो इमाम यूं लिखते हैं कि इन्नमा सिर्फ और सिर्फ मैं निकल रहा हूँ, मैं खारिज हो रहा हूँ, मदीने को छोड़ रहा हूँ। क्यों? लितलब इस्लाह, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत की इस्लाह के लिए निकल रहा हूँ। और खुदावंद आलम ने कुरान में जगह जगह बताया, पूरा कुरान भरा हुआ है जिसमें खुदावंद आलम खुद बताता है, खुद खुदावंद आलम इस इस्लाह को किस कदर पसंद करता है। कुरान में खुदावंद आलम खुद कहता है, या अय्युहर रसूल कुलू मिन तय्यिबात वअमलू सालिहन। यहाँ खुदावंद आलम कुरान में कहता है, या अय्युहर रसूल, ए मेरे भेजे हुए, तुम लोग खाओ पियो और साले अमल अंजाम करो, अंजाम दो। और बहुत बहुत जगह पर लिखे, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर लल्लदीन आमनू वअमिलुस सालिहात। तमाम के तमाम इंसान खसारे में सिवाय वो जो साले अमल अंजाम देते हैं। और पूरे का पूरा हम कुरान देखते हैं कि पूरा का पूरा कुरान इस चीज से भरा हुआ है कि खुदावंद आलम जो सुलह करने वाले होते हैं, जो साले होते हैं, उसको किस कदर पसंद फरमाता है। खुदावंद आलम कहते हैं कि ला नजी ओ अजरल मुस्लहीन। कुरान में अल्लाह कहता है कि हम जाया नहीं करते मुस्लहीन के अजर को। तो हाँ मोमिनान, पूरा कुरान हम जिस कदर कुरान के अंदर साले मसलहत इस्लाह की आयतों को ढूंढेंगे ना, हमें बहुत ज्यादा आयतें मिलेंगी। तो हाँ मोमिनाज, आप कहेंगे कि मैं क्यों इस कदर कुरान की आयतों को पढ़ती हूँ और क्यों मैं बार बार कुरान का जिक्र कर रही हूँ। तो हाँ मोमिनाज, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मिलता है। मैं अपने टॉपिक से, अपनी मर्जी से थोड़ा सा हटती हूँ, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मिलता है। जिस तरह से हम कहते हैं ना, कयामत के दिन माँ जहरा आएंगी, फातिमतुज़्ज़हरा आएंगी और अपने हाथ में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कुर्ता लाएंगी और अपने हाथ में अलीअस्गर को लेकर आएंगी। और इसी तरीके से बीबी खदीजा के बारे में मिलता है कि बीबी खदीजा इमाम हसन अलैहिस्सलाम के कुर्ते को लाएंगे और अर्श इलाही को गिरा के रख देंगे और कहेंगे कि खुदाया हमें हिसाब लेके दो, हमें हमारे इन बच्चों ने क्या किया था कि इनके साथ ये जुल्म किया गया। जिस तरह से फातिमतुज़्ज़हरा अर्श इलाही को हिला देंगी अब्बास के बाजू लाकर, अली असगर को हाथ में लाकर, अपने हुसैन के बारे में कहकर, बीबी खदीजा इमाम हसन के बारे में कहकर पूरे अर्श को गिरा देंगे ना, इसी तरीके से कुरान कहता है। मैं हमेशा एक चीज को कहती हूँ, कुरान की सबसे ज्यादा मुश्किल तरीन आयत जो मुझे लगती है, लोगों से जब पूछते हैं ना कुरान की सबसे मुश्किल तरीन, उलमा से, आलमों से पूछते हैं कि सबसे मुश्किल तरीन कुरान की आयत कौन सी है, तो हर एक अपने ओपिनियन के मुताबिक बताता है जिनको जो कुरान की आयत मुश्किल लगती है। लेकिन मुझे जो कुरान की सबसे मुश्किल तरीन आयत लगती है ना, वो सूरह फुरकान की आयत लगती है। सूरह फुरकान में खुदावंद आलम इसी तरीके से बयान करता है कि ए लोगो, खुदा फरमाता है कि रसूल खुदा महशर के मैदान में आएंगे, वो कहते हैं रसूल खुदा फरमाएंगे, وَرَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذَ هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस कुरान को इस तरह से पकड़कर अल्लाह से फरियाद करेंगे कि ए अल्लाह, मोहम्मद अशीराही को हिला देंगे, कुरान की सबसे मुश्किल तरीन आयत जो तमाम उम्मत मोहम्मदी के लिए है, वहां पर मोहम्मद कुरान को हाथ में लेकर अल्लाह से कहेंगे, ए अल्लाह मुझे इन सबसे इंसाफ लेके दो। रब्बे, ए मेरे रब, इन, ए मेरे रब, इन कौम इत्तखज़ हाज़ल कुरान महजूरा, मेरी इस उम्मत ने, मेरी इस कौम ने इस कुरान को उनकी जिंदगियों में होते हुए भी उसको महजूर कर दिया। हुसैन ने कुर्बानी दी इस कुरान के लिए, इस वही के लिए कुर्बानी दी। हाँ मोमिनात,
हम सोचते हैं ना, हम गुनाह करते हैं, हम गुनाहगार हैं, हम गुनाह करते हैं, किस भरोसे पे गुनाह करते हैं? इस भरोसे पे करते हैं कि मोहम्मद और आले मोहम्मद हमारी शिफात करेंगे। लेकिन एक चीज हमें कभी नहीं भूलनी चाहिए कि जिनके भरोसे पे हम अब गुनाह कर रहे हैं ना, अगर वही मोहम्मद इस कुरान को पकड़कर कयामत के दिन हमारी शिकायत करेंगे, हमारा गला पकड़ के अगर हमें कहेंगे ना कि खुदाया इससे हिसाब लेती तो मैं कुरान और हेरबैग को छोड़ के गया था, इन्होंने दोनों का हक अदा नहीं किया। तो जिसके भरोसे पे हम गुनाह कर रहे हैं ना, तो कौन हमारी शिफात? इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने भी इसी कुरान के लिए कुर्बानी दी। और मैं बार बार कुरान की आयतों को की तिलावत करती हूँ, क्यों? क्योंकि खुदा से इसलिए कहती हूँ, खुदाया मैं कुरान की आयतों की तिलावत करती हूँ, मीनिंग करती हूँ, हुसैन के मकसद को बयान करती हूँ, हुसैन ने जो कुरान की आयतों को बयान किया उसको बयान करती हूँ, ताकि हम कुरान की शिकायत में से निकल जाए। तो यहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मकसद बताते, मेरा मकसद क्या है? एक कहा कि मैं इस्लाह उम्मत के लिए जा रहा हूँ। दूसरा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि मैं अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर के लिए जा रहा हूँ। और तीसरा जो मेरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, कहते हैं अदुकुम, एक जगह पर हम पढ़ते हैं ना इमाम हुसैन के बारे में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने खुतबों में फरमाते हैं अदुकुम इला किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इमाम हुसैन एक जगह पर फरमाते हैं कि ए लोगों अदुकुम, मैं तुम लोगों को दावत देता हूँ, मैं तुम लोगों को पुकारता हूँ, क्यों? क्योंकि मैं तुम लोगों को बुलाता हूँ कि तुम आओ किसकी तरफ? इला किताबुल्लाह, सबसे पहले कहा कि हुसैन तुमको किताब की दावत देते हैं। अफसोस कि हमें इस किताब का कुछ पता नहीं होता, हम बड़े दावा करते हैं। मैं अक्सर लोगों को देखती हूँ जब मैं कहीं कुछ जगहों पे दूसरी कंट्रीज में जाती हूँ, दूसरे मुल्कों में जाती हूँ, तो जवान आते हैं मेरे पास, लोग आते हैं मेरे पास, इतनी डिस्कस करते हैं, इतनी बातें बयान करते हैं, मैं चुप करके उनको देखती हूँ। क्यों? क्योंकि वो कुरान से कोई बात नहीं कर रहे होते, वो अजीब व गरीब बातें कर रहे होते हैं। हाँ मिनाज, यहाँ इमाम हुसैन यही बताते हैं, अगर हुसैनी हो तो अदउकुम, हुसैन तुमको दावत देता है इला किताबिल्लाह, किताबे इलाही की तरफ, व सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, क्यों? क्योंकि फइन, यहां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते फइन सुन्नत कद अमीदत व इन अल बिदअत कद अहियत, कि हुसैन अलैहिस्सलाम तुमको ये बताता है कि मोहम्मद की सुन्नत को मार दिया गया और बिद्दतों को जिंदा कर दिया गया। तो हुसैन अलैहिस्सलाम जो है, यहाँ पर इमाम हुसैन हमें बताते हैं कि हुसैन जब जा रहे हैं तो इस्लाह उम्मत के लिए जा रहे हैं, अमर बिन मारूफ के लिए जा रहे हैं, वही को बचाने के लिए जा रहे हैं, किताब इलाही की तरफ दावत देने के लिए जा रहे हैं। और वो सुन्नत इलाही, सुन्नत मोहम्मद, वो सुन्नत मोहम्मद जिसका कत्ल कर दिया गया, जिसको खत्म कर दिया गया, उसकी जगह पर बिद्दतों को बिठाया गया, हुसैन उस सुन्नत को जिंदा करने जा रहे, उस सुन्नत की तरफ तुम लोगों को बुलाते हैं। हाँ मोमिना, अब ज़ियारत आशूरा में पढ़ते हैं ना, या फार अल्लाह वबना सारी, कभी गौर किया कि सार अल्लाह की मीनिंग क्या है? और फिर हम ज़ियारत अरबईन में भी पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? वो बजल मोहजत हूँ, हम फरमाते हैं ना कि ए हुसैन आप सार अल्लाह हो। सार अल्लाह का मतलब क्या होता है? अपना खून देकर, अपने खून की कुर्बानी देकर किसी और को जिंदा करना। हम इमाम हुसैन को कहते हैं ए हुसैन आपने अपने खून को कुर्बान कर दिया, अपने खून को, सार अल्लाह अपने सारे ही, आप उसके बेटे हो जिसने अपने अपना खून देकर सुन्नत इलाही को, किताब इलाही को, इस्लाह दीन को और अमर बिन मारूफ को जिंदा किया। अगर आज हुसैन ना होते तो हम कभी भी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह ना पढ़ रहे होते। हाँ मोमिनात, यहाँ पर एक और चीज बयान करती हुई जाऊं जो कि बहुत ही मेरे नजदीक खास है, और फिर थोड़े से मसाइल की तरफ आऊंगी इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह आगे जो हमारी मजलिस है उसमें मैं बताऊंगी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने अस्हाब को कैसे चूज किया। पूरी कुरान की आयतों के मुताबिक इमाम हुसैन ने अस्हाब को चूज किया, सहाबियों को क्यों चूज किया,
किस लिए चूज किया, किस जगह से चूज किया, किस वजह से खत लिखे, और पूरी की पूरी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की स्ट्रेटेजी इंशाल्लाह कोशिश करूंगी कि उसको बयान करूं। और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब करबला में आए थे ना, मौसन कराती, आगा मौसन कराती बहुत खूबसूरत तरीके से बताते हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रिपोर्टर ले गए, कैमरामैन ले गए, और हम कहते हैं ना वॉइस रिकॉर्डर ले गए, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत पूरी की पूरी मीडिया लेकर गए थे करबला में। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे गवाह रहे ताकि इस्लाम जिंदा रहे। जो लोग चाहते थे कि इस्लाम को मिटा दिया जाए, हाँ मोमिनात एक छोटी सी बात जो बहुत ही स्पेशल है मेरे नजदीक, मुझसे सब सवाल करते हैं जब मैं जाती हूँ कि क्यों इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सुलह भी कर सकते थे जिस तरह से इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने किया, और जिस तरह से हजरत अली अलैहिस्सलाम ने किया, जिस तरह से दूसरे आइमा मासूमीन अलैहिस्सलाम ने किया, इमाम हुसैन वैसा भी कर सकते थे, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ज़ैनब को लेकर जाने की जरूरत क्या थी, सकीना को लेकर जाने की जरूरत क्या थी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सैयदुस्साजिदीन को लेकर क्यों गए, अब्बास को लेकर क्यों गए, अकबर को लेकर क्यों गए, कासिम को लेकर क्यों गए, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम इमाम बाकर को लेकर क्यों गए, इमाम हुसैन अली असगर को लेकर क्यों गए। तो हाँ मोमिनात थोड़ा सा इसका जवाब दूंगी और खास चीज बयान करके मसाइब की तरफ आऊंगी और आपकी जहमत को तमाम कर दूंगी। यहाँ पर एक छोटी सी चीज यही है कि अगर हर इमाम को पता था, हर इमाम को पता था कि जो मैं ये काम कर रहा हूँ, जो मैं सुलह कर रहा हूँ, इसके बाद आगे इस्लाम चलेगा, आगे इस्लाम बढ़ेगा, लेकिन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को ये बात पता थी कि जब अगर मैंने यहाँ सुलह की या यहाँ मैंने कोई और एग्रीमेंट की या अगर मैं खुद गया अकेला और मुझे शहीद कर दिया गया, तो यहाँ यजीद के बाद ही तमाम इमामत खत्म हो जाएगी, तमाम वही खत्म हो जाएगी, किताब इलाही खत्म हो जाएगी, सुन्नत इलाही यहाँ स्टॉप हो जाएगी, आगे इस्लाम का नामो निशान नहीं रहेगा। यहाँ पर इमाम को पता था कि मुझे किस तरह से हिकमत अमली करनी है और मुझे किस तरह से आगे जाना है। एक छोटी सी चीज बताती हूँ कि जब दावल खजाई इमाम रजा अलैहिस्सलाम के पास आया था ना, और जब शेर पढ़े थे और इमाम रजा अलैहिस्सलाम ने उसको अपना कुर्ता दिया था, अपनी कमीज दी थी, उस वक्त दावल खजाई वो जब कमीज लेकर जा रहा था, इमाम ने फरमाया कि ए दावल खजाई, मैंने इस कमीज में हजार रकत नमाजें पढ़ी है, न जाने किस कदर इबादत की है, नमाजें शब पढ़ी है, रोजे रखे हैं। तो दावल खजाई ने उस कमीज को इमाम के पीरहन को छुपा दिया, और जैसे वो छुपा के लेकर जा रहा था ना, लोगों ने आकर दावल खजाई के ऊपर हमला कर दिया, और हमला करने से इमाम की कमीज को वो लोग खींच रहे थे कि हमें बरकत के लिए दे दो, हमें बरकत के लिए दे दो, और इमाम हुसैन इमाम रजा अलैहिस्सलाम की कमीज को खींचने लगे, और फिर वो कमीज टुकड़े टुकड़े हो गई, हत्ता के लोगों ने उस कमीज में से धागे भी निकाल कर तबर्रुक के लिए अपने पास रख लिए। मैं यहाँ ये कहना चाहती हूँ कि अगर करबला में हुसैन अपना पुराना कुर्ता ना देता, हुसैन करबला में पुराना कुर्ता पहनकर ना आता, और हुसैन पुराना कुर्ता ना देता, और हुसैन के उस कुर्ते की हिद्दत ना की जाती, तो आज इमाम रजा के कुर्ते को बरकत की तरह ना लिया जाता। इंशाल्लाह कि जो मैं समझाना चाहती हूँ वो आप समझ गए होंगे। आज अगर हम आइमा मासूमीन की ज्यारत करते हैं, आज अगर हम खुलकर हम ज्यारत पढ़ते हैं, हम कलमा पढ़ते हैं, हम खुलकर कुरान पढ़ते हैं, खुलकर इस्लाम के साथ जीते हैं, ये एहसान है हुसैन और ज़ैनब और अब्बास का हमारे ऊपर। हाँ मोमिनात मैं यही कहूंगी कि अगर आज हुसैन ना होते तो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की हुकूमत का तसव्वुर तक ना होता। इमाम हुसैन ने यहाँ कुर्बानी देकर करबला में बता दिया कि लोगों इंतजार करो, मेरा मेहदी भी आने वाला है। हाँ मोमिनात इमाम हुसैन ने किस तरह से अपने अस्हाब को चूज किया, अपने सफीर को चूज किया। सबसे पहले तो इमाम हुसैन ने कूफे की तरफ अपने सफीरों को भेजा। आप सबको पता है कि इमाम हुसैन ने अपने सफीर को भेजा, वो सफीर
जिसका नाम था मुस्लिम। किस तरह से मुस्लिम के साथ बेवफाई की गई। हाँ अजादारा ने इमाम, जब मुस्लिम बिन अकील के साथ कूफे वालों ने बेवफाई की ना, सिर्फ इमाम ने एक सफीर नहीं भेजा, तीन सफीर भेजे थे। इनमें से एक का नाम है केस और एक का नाम था अब्दुर्रहमान। जब कूफे वालों ने जनाब मुस्लिम के साथ बेवफाई की ना, और जनाब मुस्लिम अलैहिस्सलाम को बेदर्दी के साथ ले गए और उनको तकलीफ दी, तो जनाब मुस्लिम के सामने पानी लाया गया। जब जनाब मुस्लिम के सामने पानी लाया गया तो जनाब मुस्लिम इस कदर जख्मी थे कि वो पानी ना पी सके। मैं कहूंगी, मुस्लिम आज आप पानी ना पी सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको मालूम है कि वो वक्त आने वाला है, कर्बला में आपका हुसैन प्यासा रहने वाला है। हाँ ज़ादारा ने इमाम, क्योंकि मुस्लिम भी तो हुसैन का ही है, कर्बला में कर्बला वाले प्यासे रहे, यहाँ मुस्लिम प्यासा रहा। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौम अल-ज़ालिमीन अव्वलहुम व मिन आखिरीन, आमीन या रब्बल आलमीन।